नमस्कार पुणी थे स्वागत आपण को ओडिशा न्यूज एक्सप्रेस को चलंतु नजर पकेबा आज खबर उपर लघुचाप जनित प्रबल वर्षा रायगढ़ जिला गुणुपुर उपखंडर विभिन्न अंचल में भारी क्षयक्षति होइछि। धान कदली कपा चाष सहित रास्ता घर स्कूल पाचेरी प्रभावित होइछि। उपजिलापाल दुधाल अभिषेक दिलीप वर्षा समय निजे गस्त करथिले। जिलापाल असुतोष कुलकर्णी आज क्षतिग्रस्त अंचल परिदर्शन करथिबा बेले प्रथम थर पर ड्रोन माध्यम क्षयक्षतिर आकलन कर सांसद सप्तगिरी उल्लाका गुणुपुर गस्त कर स्थानीय प्रशासन को शीघ्र कार्यानुष्ठान तागिद कर सहित विधायक सत्यजित गमांग और अन्य नेतृत्व उपस्थित थिले। एपटे गुणुपुर पौर उपाध्यक्ष शिव प्रसाद गौड़ विभिन्न ग्राम पंचायत परिदर्शन कर भूस्खलन और विपद समय सचेतन रहा लोकों उपदेश देते। अन्यपटे प्रशासन आरंभ कर सांसद पर्यंत समस्त क्षतिग्रस्त अंचल को नजर रखुंट शीघ्र सहायता पदक्षेप नि गुणुपुर ईश्वर मिसाल रिपोर्ट ओडिशा न्यूज एक्सप्रेस।